उत्पत्ति की कथा पुस्तक में अध्याय 1 उत्पत्ति के अध्याय 8 वचन तक पढ़ ली। तो उन ने यहोवा परमेश्वर की आवाज सुनी जब तो बाग में अपने आप को लुकाया तब यहोवा परमेश्वर जो दिन के ठंडे समय वाटिका में फिरता था शब्द उनको सुनाई दिया तब आदम और उसकी पत्नी वाटिका के विषयों के बीच यहोवा परमेश्वर से छिप गए जे क्या दे के सुन लो जी का परमेश्वर के पवित्र वचन से लिखा है कि परमेश्वर जब ठंडे वेले बाग तो आदम और हवा ने सुनी और जब परमेशर की आवाज सुनी है उन्होंने अपने आप नमेश्वर के सामने लुकया दबारा पंजाब पड़ी परमेर की आवाज सुनी

जब जब परमेश्वर इन्हों मिलने वास्ते आता है तो पहला कभी रुके हाँ जी नहीं ना तो आज क्यों रुक रहे कारण की अंदर की आ चुका पाप आ चुका है तो पाप का नतीजा या परिणाम जब

कोई गलती आए कोई भी कुछ भी आया ताकि रोकने की कोशिश नहीं कर रहे रोकन मतलब अगे रुकनों कर देता है घर भी अगर कोई नुकसान हो गया बच्चे तो या किसी तरह सारे को कोई नुकसान हो गया तो आप हमेशा भी कर रहे अगर पैर तो नुकसान हो गया तो भी करेगी बच्चे नौते करेगी देखो बच्ची देखे ना मैंने बड़ा सफाया है बच्ची देखा नहीं हो गया किधर मगर लोग तो देखे देख के फिर फिर पीछे लोग दिया मतलब, मतलब सादा बहाना ही नुकना है अगर तुसी कोई बहाना बनाया तब बहाना ही किए नुकना है नहीं तो पीछे लेट आए पीछे सोच के आओगे बहाना कीला

फिर भी लुक के सही ना थले बैठ जाएंगे। मतलब एक पावना है, ना है। तो बहाना साझ लो लुक के पीछे लुकना है आज के बाद एक अपने जीवन पक्का करो कुछ भी हो गया लो बहाना ना लाओ तो ना जोर नहीं बोल सकते हैं कुछ भी हो गया की नहीं करना ना। सिद्धा कहना कि आ मेरे को गलती हो गई दो दिन याद आ मेरे को रोड गया जी जी दास गल्ला आप मेरे को कुछ नहीं तैयार दे सकते ना मेरे कन्नी दे मैं की की करा है मेरे पादे आ आ को दास गल्ला की कीता है अब जो जब उसको मैंने पता फायदा की गलती तो भी नहीं माफ हुई मिट्टी अभी नहीं सिद्धा बोल सकते कि मेरे तो है? अगर एक परसेंट भी ताकि गलती है तो उन्होंने कितना मनना है सौ मनना है कुछ लोग कहते मैं गलती है मैं भी गलत बोलिया एक क्यों होता है इस अंदर की है विवेक काला हो गया जदा का पछता पर नहीं ना आ रहा तो ताना बेवकूफी हो गया काला हो गया वो ताना की तो नहीं करता दोषी नहीं करता ये आप खतरा कर रहे हो बेवकूफ नहीं काला हो गया उसे देखिए प्रभु यीशु के समय इसराइली लोग औरतों को पत्थर मार लिया है प्रभु यीशु ने पूछा भी मैं तू दास પ્રવેશની કી કિત્તા હે નામ આલ કે આસ્તર નહીં મારો કે આ ખાલે કી કિત્તા કુછ લખ્યા હે લખ્યા ક્યું સરમગયાની પરમેશર હે ના કે जिन्हे પથર મારલી આયે ઉના દી જીવન دے بارے પતા ના ઉને એક એક ગાલી લખી થલે जिन्हे આણે કી તઉ પથર માર લો ઓન سارے نے જદો પડે

इसका विवेक की तुरंत तो तो अंदर हाँ। भी ये गलती छोटी छोटी गलना चाहिए तो अगर तो शब्द तो किसी को बुरा लग गया तो तुरंत तो बोलना चाहिए सॉरी अगर मेरे शब्दों को दुख पहुंचा तो मैंने शरीर व्यक्ति हाँ। करेगा अपनी इज्जत बचाएगा हाँ मैं माफी मंगा माफी मंगने वाला व्यक्ति छोटा नहीं हम आत्मिक लेवल उच्चा तो सोचते हो

पढ़ियो नौ ते दस नौ ते दस वचन पढ़ियो तत्ते ये हवा परमेश्वर ने आदमी को पकार के अक्षया कि तू कित्थे है हाँ उसने अक्षया कि तेरी बाज बाग में सुन के मैं डर किया जी हाँ क्यों जो मैं नजर सो मैं आपने आप लो लगाया होने को किया लगी है शर्म पहला नहीं ना होने को किया गया शर्म।, शर्म आ गई लुकन दी बजाय परमेश्वर को सीधा नहीं कह सकता कि मैं पाप कर चुका मैं की कर मैं ते दया कर दो होने को की आ रही है शर्म आ पाप आ गया अंदर तो तब की आ फिर माफी मंगल लग गया भी शर्म मैं तो माफी मंगल शर्म आ रही है दस वचन पढ़िए

हिंदी में पढ़ ले। तभी विवाहो पर पुकार कर आगम से तो पूछा तू कहा उसने कहा मैं तेरा शब्द भारी में सुनकर डर गया जी? क्योंकि मैं नंगा था इसका फल खाया है आदम ने कहा जिस स्त्री को तूने मेरे संग रहने को दिया है उसी ने उस वृक्ष का फल मुझे दिया और मैंने खाया अगली बार सुनो ध्यान दे कि अगर कुछ सुन रहे हो तो तुम समझ आ गई होगी पाप अंदर आया सब तो पहली गल अपने आप को की करते लुकारे की गाते लुकारे लुकारे

ठीक है तू जेडी स्त्री पड़ीया दारा विच फिर आदमी ने अखला कि जिस ती हि तू तो मेनू देता सी ओस ने उस विच तो मेनू देता ते मैं खाता ठीक है, है? किन्ने वाले विच जिस स्त्री नु तू मेनू देता उनने मेनू फल खडाया ते मैं वाले के ना इसे और तो आते आसपास बहुत सारे लोग होंगे विश्वासी भी होंगे सेवक भी होंगे जेले अपने आप को नीचा मैं सही ते दूजा गलत अगर कोई मेरे को पास जी प्रार्थना करो अस रिश्ता करने चले हो गया अगर कोई गलती पै गई कह पास जी ही दवा की गलती के दवा थी? तुम दवा की तुम दस दवा की थी। गलती कितना की कौन मुके अगर कोई गल करोगे को तो तेरे पास तो तो ही तो जीव तो रस्ता ही तो जी तो उधर देखो ये लिया कौन मुके गलती कितना कुछ सुन रहे हो आधा यही ही तो कर लिया आपने आपनों सही बजे हो चलो हवा देख लेते हम हवा के लिए शायद हवा अपना पाप मान जाए जीवन के अंदर चल तेरा को साथ ही हवा परेशान ने टीवी नो अखिया कि तेरे एक की कीता टीवी ने अख्या कि सांप में मेनू पर माया तामे खाता सुन ले हिंदी चुने पढ़ लो तीन का तेरा तभी हवा परमेश्वर ने स्त्री से कहा तूने तो क्या किया है सी ने कहा सब ने मुझे बेनकाब किया तब मैंने खाया मनया किसे अंदर स्त्री भी की कह रही औरत तो भी की कह रही देखो परमेश्वर जी मैं सही है मेरी कोई गलती नहीं मैं थे किसने भरमाया सब ने सब गलती की हम ना जी परमेश्वर जी

एक गल मोटी आज अच्छ सीख लो पहली तो जो भी होया सीधा मनना लुकन की कोई जरूरत नहीं उन्हें आख्या फिर इधर आया ये होया चलो आया कुछ नहीं नंबर दो माफी मंग की नहीं आनी की नहीं आनी चाहिए तीन दूसरे दे की ना लाओ

अच्छी तरह सुनो विश्वासिया के जीवन के अंदर अगर तुम सही विश्वासी हो सही आत्मिक व्यक्ति हो छोटी छोटी गलती लेनी माफी मंगल तो कभी पीछे नहीं आती तारा सही असली दिलों टूटे दिल का पछाता ही तारु ताँग माफी दिलाएगा परमेश्वर माफ कौन करेगा परमेश्वर क्योंकि परमेश्वर तो इलावा पाप कोई माफ कर ही इसलिए तीन गल अपने जीवन चाह कर लो आदम ने की किया असली कर लो तुम अपने जीवन च पक्का कर लो सिर चुका प्रार्थना